ज़्यादा नॉइज़ कर रहा है। और इतनी ज़्यादा नॉइज़ क्यों कर रहा है, इसके रिगार्डिंग मैंने वीडियो बनाया है। उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आएगा। तो सबसे पहले हम इस प्रिंटर को ओपन करते हैं। इतना ज़्यादा मुश्किल नहीं है, स्टेप बाय स्टेप हम चीज़ों को फॉलो करेंगे तो इजीली हम प्रिंटर को ओपन कर सकते हैं। तो सबसे पहले ये मैंने आगे वाली जो इसकी कवर है वो मैंने रिमूव कर दिया है, और जो स्क्रू ड्राइवर है इसको मैं हटा दूंगा। 4-5 स्क्रू लगे रहते हैं इसमें, और उसके बाद में जो 2 लॉक होते हैं इसके, वो इसको हटा के हम इसके कवर को ओपन कर लेंगे। उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आप लोगों को पसंद आएगा, और आप लोगों से गुजारिश है मेरी कि मेरे YouTube चैनल को और मुझको आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें, और मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और लाइक करें। और मेरे वीडियो को आप शुरू से लेके आखिर तक पूरा वीडियो देखें। और इसमें आपको एक चीज़ और बताऊंगा स्कैनिंग डिवाइस की रिगार्डिंग, तो आप ये वीडियो पूरा देखें कि पे भी आप कोई चीज़ मिस ना करें। तो ये देखिए, एक तरफ ये लॉजिक कार्ड है और एक तरफ पावर सप्लाई है। जो ग्रीन कलर का जो दिख रहा है ये कार्ड, ये है लॉजिक कार्ड, और ये है पावर सप्लाई येलो कलर की। तो अच्छे से इसको क्लीन कर देते हैं। अब ये देखिए, इसके जो 2 लॉक हैं ये किस तरह से हटाने हैं, ये आप इस वीडियो में देख सकते हैं। बहुत ही इजीली हम इसको ओपन कर सकते हैं। बस ये है कि हमें ज़्यादा जल्दबाजी नहीं करनी, भले ही 5 मिनट हमें ज़्यादा लग जाए, ताकि प्रिंटिंग का जो प्रिंटर का जो कवर है ये डैमेज ना हो और कोई भी लॉक टूटे नहीं। तो हमें हर चीज़ स्टेप बाय स्टेप फॉलो करनी है जब भी हमें प्रिंटर ओपन करना होता है। ये देखिए, ये देखिए मैं कैसे इसको ओपन कर रहा हूँ। सेम आपको भी ऐसे ही ओपन करना है। ये देखिए, ये पूरा कवर हट चुका है और काफ़ी धूल मिट्टी जमी हुई है। तो मैं आपको एक एक चीज़ इसमें बताऊंगा कि कहाँ पे क्या लगा रहता है। तो ये जो सबसे पहले मैं आपको दिखा रहा हूँ ये है स्कैनिंग यूनिट, और ये जो पीछे है ये है फ्यूजर असेंबली। और ये जो है ये है इसका गियर डिवाइस, गियर बॉक्स। अच्छे से इसको क्लीन कर देते हैं। जैसा कि आप दोस्त देख रहे हैं, मैं स्कैनिंग यूनिट को ओपन कर रहा हूं। अगर टोनर रिफिल होने के बावजूद भी अगर लाइट प्रिंटिंग आए तो हमें स्कैनिंग यूनिट ओपन करके इसको अच्छे से क्लीन कर देना, जो इसके सामने जो ये कांच लगा हुआ है। और अगर फिर भी ये काम नहीं करे, लाइट प्रिंटिंग आए, तो हमें इसको रिप्लेस करनी होगी। जो इसका गियर बॉक्स है मैं इसको हटा रहा हूँ, और ये मैंने हटा दिया है इसके। और जैसा कि आप देख रहे हैं, जो इसका जो किर्रा है मोटर का ये ख़राब हो गया है और ये एक जगह घूम रहा है। तो हम चाहे तो ये सिर्फ सिंगल मोटर भी लगा सकते हैं, और अदरवाइज़ अगर ये पूरा सेट लगाना चाहे तो सेट भी लगा सकते हैं। ये देखिए, ये पूरा किर्रा घिस चुका है और एक जगह चल रहा है। और ये मेरे पास में ये देखिए, ये एक दूसरी मोटर और पड़ी है, तो ये मैं इसमें लगा के चेक करूँगा कि ये काम करेगा कि नहीं करेगा। ये देखिए, इसका किर्रा एकदम सही है। ये देखिए, तो उसको हटा के इसको लगा देते हैं और फिर चेक करते हैं कि हमारा प्रिंटर ओके होता है या नहीं होता है। तो जैसा कि आप अभी देख रहे हैं, मैंने
ऑन कर दिया है और आगे देखते क्या होता है। ये देखिए अपना जो प्रिंटर है वो काम कर चुका है। तो जो मोटर जो थी उसका किर्रा ख़राब था, तो इसको अच्छे से पैक करके हम प्रिंट देके भी देख लेते हैं कि प्रिंट आ रही है या नहीं आ रही है। तो अच्छे से पैक कर देते हैं इसको और फिर चेक करते हैं। अब जैसा कि आप देख रहे हैं, मैं प्रिंट के लिए पेपर मैंने लगा दिया है। ये देखिए, अब हमारा प्रिंट आ चुका है। दोस्तों, आप लोगों से उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आएगा और मेरे इस YouTube चैनल को आप ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। और आप लोगों का पूरा मुझे सपोर्ट की आवश्यकता है। उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आए। धन्यवाद।